myself Dr. Rajesh Kumar Khadija, and in my channel you will find out the signal and system lecture series. This is the lecture number one. In the signal and system, basically why we want to learn, because this subject is the, you can say, heart of the DS electronics or electrical engineering, right? So in the major portion of the gate will also come, as well as there are a lot of other competition like public sectors and all other exams will find major portion of signal and system. For example, in 2015 there are 8-mark question of the signal and system in the gate exam. So it contain lot of marks as compared to other subject, as well as this subject consists of many other subjects like digital signal processing, like control system, like communication system, circuit analysis, robotics, embedded, VLSI, and many more, right? So this is a very important signal and system subject. Thank you. Please subscribe my channel and share it. What is signal and what is system that we have to first see, right? So signal and system, first the word is signal. Signal is basically what? It is a information carrier. It is a information carrier. So information carrier means what? Information carrier means that whatever the information anyone have, that is carrying in that, right? So information carrier means somebody who is carrying this information. For example, right now we are talking with each other, am I right? Yes sir. Yes sir. Why? जब तक मैं पूछू नहीं तब तक आप अनम्यूट रहेंगे, राइट? तो इंफॉर्मेशन, सॉरी, म्यूट रहेंगे. तो इंफॉर्मेशन कैरियर इज द सिग्नल, राइट? नाउ मैथमेटिकली हाउ वी विल डिफाइन, मैथमेटिकली इट इज ए फंक्शन of some independent, yes, if you know, anybody have some problem? Okay, it is okay. A function of some independent variable. Now everybody know what is variable and what do you mean by independent variable. That is, we have already gone through, right, in the school level also. Variable is the variable which can take any value, right? And independent, why? Because it can take any value, right? And yes sir, yes sir, sir. Okay. So signal is a function of some independent variable. For example, x of t, right? In this, t is the independent variable and this x of t is a function of t. So for example, a sine wave, if I take, right, this is a sine wave, right? So in this sine wave, this value is the function of some time variable, this t, right? So this is the x of t and it is the signal. So signal is nothing but a function of some independent variable. Is this clear? Definition is clear. And examples are many. For example, will be there? Yes, sir. For example, voice is the example. The color signal which you watching on the TV, that is also an example of a signal, right? The air is also a form of a signal, and there are lot of other signals we will see in this lecture, right?
clear up to this? Any problem in this definition of signal? No, sir. Okay. Now we go to the next word, and that word is system. So this system is this keyword. System where we process the signal. Right? Where we process the signal. So signal itself is nothing and system itself is nothing. If we don't have both of them, there is no use of individual. Right? So signal and system, they are mutually coupled to each other. Mutually coupled to each other. To understand this line, that signal and system are mutually coupled to each other, we take an example. Suppose right now we are taking a class, right? Suppose my voice is having some problem, right? So you will not able to understand through the text message. This is also a signal. This text message is also a signal. And my voice is also a signal, right? If my text message is suppose ink nahi chal rahi hai, right? या बोर्ड पे विजुलाइज नहीं हो रहा है, जैसे अभी ब्लर हो रहा था राइट थोड़ी देर पहले, तो वो चीज हो गई, या मेरी वॉइस हो गई, वॉइस क्लियर नहीं है, मान लो मेरा गला खराब हो गया और वॉइस क्लियर नहीं, राइट? तो दैट आल्सो नॉट गिव ए वे टू टीच, राइट? सिस्टम है हमारे पास, हमारे पास सिग्नल नहीं है, राइट? दूसरा चीज, मान लो हमारे पास वॉइस है, टेक्स्ट मैसेज है, लेकिन अगर मान लीजिए हमारे पास इंटरनेट नहीं आ रहा है या फोन जो है खराब हो गया, तो उस केस में भी क्या होगा? देयर इज नो क्लास, राइट? सो सिग्नल एंड सिस्टम, दे आर म्यूचुअली कपल्ड टू ईच अदर. टू अंडरस्टैंड इट मोर, वी आर टेकिंग वन मोर एग्जांपल. सपोज कि सबके घर में इलेक्ट्रिसिटी पंप है, वाटर पंप अराउंड मेरे ख्याल से सबके पास ही है, वाटर पंप सबके पास होता है. वाटर पंप में क्या होता है कि हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी से उसको ऑन करते हैं, ऑन करने के बाद वाटर नीचे के लेवल से ऊपर जो भी मंजिल होती है, फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर जो भी मंजिल है, उस पर जाकर वहां पर स्टोर हो जाता है, राइट? तो इसमें सिग्नल क्या हो गया? सिग्नल हो गया आपका जो इनपुट लगा रहे हो आप, इलेक्ट्रिसिटी लगा रहे हो, इलेक्ट्रिकल सिग्नल आपका सिग्नल हो गया, राइट? इलेक्ट्रिसिटी विल बी अ सिग्नल, राइट? सिस्टम क्या है? सिस्टम है आपका पंप, राइट? तो ये जो है, अगर आपके पास पंप है लेकिन आपकी लाइट गई हुई है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, तो प्रॉब्लम है, राइट? और अगर मान लो पंप नहीं है आपके पास, आपके पास इलेक्ट्रिसिटी है, पंप आपका मान लो खराब हो गया या है ही नहीं आपके पास, राइट? उस केस में क्या होगा? अगर आपको फिर से पानी जो है बाल्टियों के थ्रू ऊपर भरना पड़ेगा, राइट? तो दोनों ही केस में हम ये समझ सकते हैं कि सिग्नल एंड सिस्टम, दे आर म्यूचुअली कपल्ड टू ईच अदर. एक के बिना दूसरे का कोई भी वजूद नहीं है, राइट? तो दिस इज द सिग्नल एंड सिस्टम एंड द डेफिनेशन. एज फार एज स्ट्रिक्ट डेफिनेशन इज कंसर्न ऑफ सिस्टम, वी कैन राइट इट लाइक दैट, इट इज ए meaningful interconnection of some devices or like components. अब इसमें ध्यान देने वाली बात, वर्ड जो है वो वर्ड ये पकड़िए, meaningful, right? अब इसकी डेफिनेशन समझ लेते हैं. मीनिंगफुल इंटरकनेक्शन ऑफ सम डिवाइसेस एंड कंपोनेंट, राइट? दिस इज द डेफिनेशन ऑफ सिस्टम. नाउ फॉर दिस टू अंडरस्टैंड, मैं एक से क्वेश्चन पूछूंगा. लेट अस सी. रक्षा इज देयर, कैन यू स्विच ऑन? यस सर.
ये बताइए बेटा, मैं ये मतलब स्पेशली गर्ल साइड से इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि ये खाने से रिलेटेड है। हो सकता है आप बनाते हो नहीं बनाते, तो अदरवाइज मत पूछिएगा। सबसे जो जैसे मान लीजिए दाल बनानी है मेरे को, तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है दाल बनाने के? कुकर में भिगोना दाल को, दाल ये को कुकर में भिगोना, सीटी लेना उसकी, बॉईल करना उसको मतलब। पानी में भिगो के रखना पड़ता है पहले, साफ हाँ, उसको साफ करने के लिए। करने के लिए पानी में मतलब भिगो के रखते हैं कुछ देर, हाफ एन आवर, या वो डिपेंड करता है दाल के कौन सी बना रहे हो। जैसे चने की दाल बनाते हैं तो कुछ और टाइम बनाना तो रखना पड़ता है, राइट। तो फर्स्ट स्टेप क्या है? दाल में रख, उसमें पानी में रखना, भिगो के रखना। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो है वो कुकर में बनाते हैं। जो भी स्टेप वाइज बनाते हैं, जो भी प्रोसेस है उसको हम फॉलो करते हैं। मान लीजिए यस आपने सर। दाल को भिगोया नहीं और डायरेक्टली आप बनाने चालू कर दिया, राइट, क्या होगा? दाल अच्छी नहीं बनेगी। यस सर। तो देर विल बी मीनिंगफुल प्रोसेस ऑफ एवरीथिंग व्हाट एवर यू डू इन द लाइफ। जैसे हमने आज लेक्चर शुरू किया है सिग्नल सिस्टम का, मैं डायरेक्टली फोर्थ यूनिट पढ़ाने लग जाऊं आपको, कंसेप्ट ही नहीं समझाऊं सिग्नल सिस्टम का, डायरेक्टली फोर्थ यूनिट पढ़ाने लग जाऊं तो क्या होगा? समझना मुश्किल हो जाएगा, भारी काम हो जाएगा, राइट। यस कुछ एक सर। जो है तुम्हें आईडी नहीं कुछ एक को, राइट। सो देर विल बी ए प्रोसेस, राइट। सो दैट्स व्हाई देर इज ए मीनिंगफुल इंटरकनेक्शन ऑफ सम डिवाइसेस एंड कंपोनेंट। जो भी पहला डिवाइस जहां कनेक्ट होना है सर्किट का या सिस्टम का, क्योंकि हम इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर हैं तो हम सर्किट की बात करते हैं, सर्किट या नेटवर्क की बात करते हैं, राइट। तो सर्किट या नेटवर्क में जो भी डिवाइसेस हैं या कंपोनेंट्स हैं वो एक पर्टिकुलर सेशन से ही जुड़े होंगे। उस पर्टिकुलर सेशन के अलावा अगर हमने लगाया तो हमारा पर्पस सॉल्व नहीं होगा। दैट्स व्हाई इट इज रिटर्न इन द सिस्टम दैट देयर इज ए मीनिंगफुल इंटरकनेक्शन ऑफ सम डिवाइसेस एंड कंपोनेंट, राइट। एम आई क्लियर विद दीज टू डेफिनेशन और एनीबडी हैव एनी प्रॉब्लम? जिसने भी अनम्यूट किया है वो बता दे भाई कि कहीं कुछ दिक्कत है, किसी को भी दिक्कत आ रही हो तो वो अपना बता सकते हैं क्या है, कुछ प्रॉब्लम है या नहीं है, राइट। नेक्स्ट इज द टाइप्स ऑफ सिग्नल। अब ये जो टाइप ऑफ सिग्नल है इसमें आज हम केवल दो ही कवर करें पाएंगे, बाकी रिमेनिंग फोर जो है वो नेक्स्ट लेक्चर में हम कवर करेंगे। फर्स्ट टाइप इज कंटिन्यूअस टाइम एंड डिस्क्रीट टाइम सिग्नल, ये है पहला टाइप। सेकंड टाइप है एनालॉग। सर क्लियर विजिबल नहीं हो रहा। कुछ बोला, चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं, सबको दिख रहा है विजुअलाइज, ये क्लियर आ रहा है पिक्चर, आ रही क्लियर? यस सर। यस सर। एनालॉग एंड सिग्नल, दिस इज द सेकेंड टाइप, राइट। थर्ड इज इवन एंड ऑड सिग्नल। अभी मैं केवल टाइप लिख रहा हूं, उसके बाद फर्स्ट टू टाइप वी विल कवर टुडे। फोर्थ इज एनर्जी एंड पावर सिग्नल। फिफ्थ इज पीरियोडिक एंड ए पीरियोडिक सिग्नल। नेक्स्ट इज डिटर्मिनिस्टिक एंड रैंडम सिग्नल।
signal. These are the six types we will cover in this types of signal content, right? I think all are aware about the screenshot, so there is no need to stop, right? मैं लिखने के बाद तुरंत बिठा देता हूँ, तो इसमें क्या कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है किसी को? नो सर, नो सर। ओके, तो हम पहले वाला टाइप कंसीडर कर रहे हैं, कंटिन्यूअस टाइम एंड डिस्क्रीट टाइम। और मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है टाइप, इसमें फर्स्ट टू ही है, हालांकि जो प्रॉब्लम्स आती हैं वो एनर्जी एंड पावर सिग्नल इवन एंड ऑड और पीरियोडिक में से पूछी जाती हैं, लेकिन उससे कहीं इम्पोर्टेंट जो है वो कंटिन्यूअस टाइम डिस्क्रीट टाइम सिग्नल और एनालॉग एंड डिजिटल सिग्नल। इसको आप अच्छे से समझ लेंगे तो आपका ये मान लीजिए आधा कोर्स समझ में आ गया, ये बहुत बड़ी बात बोल रहा हूँ मैं। आपने अगर ये दो टाइप अच्छे से समझ लिए तो आपका आधा कोर्स हो गया, ये मान लीजिएगा। ठीक है, तो देखिए कंटिन्यूअस टाइम सिग्नल क्या होता है तो ध्यान से समझते हैं, और डिस्क्रीट टाइम सिग्नल क्या होता है, ये दोनों का रिप्रेजेंटेशन है x ऑफ t एंड x ऑफ n। ये ब्रैकेट देख लीजिएगा, ये ब्रैकेट स्मॉल है, ये स्क्वायर ब्रैकेट है, ये कैपिटल ब्रैकेट है, ये t है, ये n है। यहाँ पे ये जो t है ये रियल नंबर है, और यहाँ पे ये जो n है ये केवल और केवल इंटीजर नंबर है। ठीक है, दोनों ही केस में ये x है, तो दोनों ही केस में ये जो x है ये वैल्यू कुछ भी ले सकता है, ये वैल्यू कुछ भी ले सकता है, यानी कि ये रियल वैल्यू है, रियल वैल्यू सिग्नल है, राइट। तो सिग्नल कंटिन्यूअस टाइम सिग्नल में हम शॉर्ट में लिखेंगे आगे से CTS एंड DTS, कंटिन्यूअस टाइम सिग्नल एंड डिस्क्रीट टाइम सिग्नल, राइट। तो कहीं पे भी कंटिन्यूअस CTS लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कंटिन्यूअस टाइम सिग्नल। अब इसको थोड़ा इसकी डेफिनेशन थोड़ा ध्यान से समझ लीजिए, ये है टाइम एक्सिस T। If a signal is exist and well defined at each and every point of time, right? Continuous time signal, special signal होगा जो एग्जिस्ट एंड वेल डिफाइंड होगा एट ईच एंड एवरी पॉइंट ऑफ टाइम, राइट। इसका क्या मतलब है बच्चे? इसका मतलब ये है, जैसे फॉर एग्जांपल एक साइन वेव लिया मैंने, अभी अभी हमने लिया था, राइट, ये साइन वेव है। क्या मेरे को इस पॉइंट पे वैल्यू पता है? पता है। क्या मेरे को इस पॉइंट पे वैल्यू पता है? पता है। क्या मेरे को इस पॉइंट पे वैल्यू पता है? पता है। यानी कि हर एक पॉइंट पे वैल्यू पता है, पता है। इसका मतलब ये कैसा सिग्नल है, ठीक है? क्लियर हो गया बच्चे? यस प्रॉब्लम? यस सर। ओके, प्रॉब्लम है? यस सर बोल रहे हैं। चलिए कोई बात नहीं। डीटीएस देखिए, डीटीएस मीन्स क्या? डीटीएस ये है एम, राइट। अब यहां पे हमने लिखा तो इंटीजर है, लेकिन इसकी जो डेफिनेशन है वो थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा। मैं ऊपर रफ कर रहा हूं क्योंकि नीचे मेरे पास वीडियो में आ नहीं रहा है, नीचे मैं ऊपर रफ करके ऊपर लिख दे रहा हूं इसकी डेफिनेशन, डीटीएस की, राइट। डीटीएस में इफ ए सिग्नल इज एग्जिस्ट एंड वेल डिफाइंड एट फ्यू पॉइंट of time, few point of time, that is a DTS signal, this is a discrete time। अब यहां पर important word क्या हो गया? Few point of time। अब ये few point of time क्या होगा? Few point of time कुछ भी time हो सकता है, जैसे ये 0 हो गया, 0.2 हो गया, 1 हो गया, 1.9 हो गया, something and that। इस पर ये well defined है और इसकी कुछ ना कुछ वैल्यू है। अब ये वैल्यू जो है, ये वैल्यू भी कुछ भी हो सकती है, रियल भी हो सकती है, इंटीजर भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। और ये पॉइंट जो है, ये पॉइंट भी कुछ भी हो सकता है, रियल भी हो सकता है, इंटीजर भी हो सकता है, लेकिन लेकिन
मैं एक से क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। राज भटनागर, स्विच ऑन योर कैमरा राज भटनागर। यस सर। देखिए एक चीज पूछता हूँ, आप जल्दी जल्दी बताते जाइएगा, ठीक है। वन स्क्वायर, वन टू स्क्वायर, फोर थ्री स्क्वायर, नाइन एट ऑन, इट इज इजी टू राइट, राइट। आप बताइए। आप बताइए, कुछ बता सकते हैं इसमें से? प्रॉब्लम नो सर। हो रहा है। वैसे तो 12 का स्क्वायर हमें पता है 144 होता फोर्टीन है, तो ये यस 1.44 हो जाएगा, 1.44 हाँ 1.96 हो जाएगा वैसे तो, लेकिन 1.45 वन स्क्वायर पॉइंट फोर होता है फाइव तो जाएगा, इसको बस निकालने में टाइम लगेगा, राइट। तो ये मैं क्यों बता रहा हूँ ये चीजें, राज चीजें समझिए, बाकी लोग भी समझिए। अगर ये इंटीजर होता है तो मैथमेटिक्स क्या है? इजी। अगर ये ही रियल नंबर है तो मैथमेटिक्स क्या हो गई? डिफिकल्ट। इसीलिए ये जो डिस्क्रीट टाइम सिग्नल की डेफिनेशन है, फ्यू पॉइंट ऑफ टाइम, इसको हम आगे से नेक्स्ट सिंपल करके क्या करेंगे, फ्यू पॉइंट ऑफ टाइम की जगह हम लिख लेंगे ओनली इंटीजर पॉइंट ऑफ टाइम। ये चीज यस क्लियर है? सर। हालांकि जनरल जो डेफिनेशन है डिस्क्रीट टाइम सिग्नल की, वो ये है, फ्यू पॉइंट ऑफ टाइम, कुछ भी टाइम हो सकता है, राइट। लेकिन एवरी पॉइंट ऑफ टाइम नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर एवरी पॉइंट ऑफ टाइम हो गया तो वो तो सीटीएस हो जाएगा, राइट। डीटीएस के लिए क्या चाहिए? कुछ ना कुछ यहाँ पे अनडिफाइंड हो, जहां पर सिग्नल एग्जिस्ट नहीं करे और अनडिफाइंड हो, राइट। वो सिग्नल क्या हो जाएंगे? सारे डिस्क्रीट टाइम सिग्नल हो जाएंगे। तो आज के बाद हमारी जो डेफिनेशन डिस्क्रीट टाइम सिग्नल की होगी, वो ये होगी कि इंटीजर पॉइंट ऑफ टाइम पर इसकी कुछ ना कुछ वैल्यू है। वैल्यू कुछ भी हो सकती है, रियल भी हो सकती है, इंटीजर भी हो सकती है, और रेशनल भी हो सकती है, अंडर रूट टू भी हो सकती है, राइट। कुछ भी हो सकती है, वैल्यू से हमें कोई लेना देना नहीं है। ये जो पहली कैटेगरी है कंटिन्यूअस टाइम और डिस्क्रीट टाइम, इसमें सिर्फ और सिर्फ हमें टाइम एक्सिस पर कंसर्न करना है। अवर वरी शुड बी ऑन टाइम एक्सिस, राइट। तो 0 पर इसकी वैल्यू 1 है, 1 पर इसकी वैल्यू -1 है। 0 और 1 के बीच में ये डिफाइंड ही नहीं है, ये एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है, राइट। तो दैट सिग्नल इज डिस्क्रीट टाइम सिग्नल। दोबारा से देख लीजिए, अगर कहीं किसी को मिस हो गया हो, डिस्क्रीट टाइम सिग्नल की जनरल डेफिनेशन तो ये है कि फ्यू पॉइंट ऑफ टाइम पर वो एग्जिस्ट करना चाहिए और वेल डिफाइंड होना चाहिए, फ्यू पॉइंट ऑफ टाइम पर, जैसे यहां पर मैंने एक दिखाया था टाइप। लेकिन ये वाले में मैथमेटिक्स थोड़ी सी क्या हो जाएगी, डिफिकल्ट हो जाएगी। उसको इजी करने के लिए डिस्क्रीट टाइम सिग्नल की डेफिनेशन को थोड़ा सा और मॉडिफाई किया गया, रिफाइन किया गया। फ्यू पॉइंट ऑफ टाइम की जगह ओनली इंटीजर पॉइंट ऑफ टाइम बोला गया। तो ऑनली इंटीजर पॉइंट ऑफ टाइम बोलने से यहाँ पे क्या हो गया कि केवल इंटीजर पॉइंट पर ये डिफाइंड है, उसकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है। वैल्यू मतलब वैल्यू पे रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि वो केवल इंटीजर होनी चाहिए, ये रियल वैल्यू भी, जैसे मैंने दिखाया 2.1 इज रियल नंबर, राइट। तो यहाँ पर ये डिफाइंड है कुछ एक पॉइंट पर। अच्छा, इसका नोटेशन इंपॉर्टेंट है। नोटेशन में यहाँ पर ये टॉप जो भी होगा वहां पर ये पॉइंट लगाना जरूरी है, क्योंकि इसकी वैल्यू फिक्स है यहां पर। जैसे मान लीजिए ये -2 है, राइट। इसी तरह दूसरा कन्वेंशन क्या है कि मान लो ये -1 और इसके सारे पॉइंट में जो इंटीजर पॉइंट है उन पर, ये सारे पॉइंट पर क्या है, 0 है मान लीजिए। अब हम ये 0 कहां तक दिखाएंगे, राइट। तो इसके लिए थ्री डॉट कन्वेंशन बनाया गया है। थ्री डॉट कन्वेंशन, थ्री डॉट कन्वेंशन क्या कहता है कि अगर तीन डॉट सेम पोजीशन पे हैं, सेम वैल्यू पर हैं, तो इसके इधर वो वैल्यू वही की वही रहेगी, राइट। सिमिलरली जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए इसकी वैल्यू 2.1 दिखाना चाहता हूं मैं, ऑल टुगेदर हियर इन द पॉजिटिव एंड साइड, तो मैं क्या करूंगा, तीन डॉट यहां बना दूंगा इसके हाइट पे,
ये तीन डॉट शो करते हैं कि फर्दर ऑन हियर एट इंटीजर पॉइंट ऑफ टाइम इट्स वैल्यू इज 2.1. सो दैट इज द थ्री डॉट कन्वेंशन इन डिस्क्रीट टाइम सिक्वेंस. इज दिस क्लियर अप टू नाउ? एनी प्रॉब्लम टू एनीबडी? सर एक बार वापस बताना ये वाला अभी. हाँ, थ्री डॉट कन्वेंशन दोबारा बता दें. जैसे मान लीजिए ये एक सिग्नल है, इसकी वैल्यू यहाँ पे 1 है 1.9 पर, और उसके बाद हम कह रहे हैं कि सारे पॉइंट पर ये 1 है. तो हम ऐसा ना बना के हम क्या करते हैं, तीन डॉट यहाँ पर बना देंगे. तीन डॉट यहाँ पर बनाने के बाद यहाँ पर हम कुछ नहीं शो करते हैं. इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पर ये वैल्यू रिपीट हो रही है. ऑल टुगेदर हियर द वैल्यू इज 1. क्लियर नाउ? थ्री डॉट कन्वेंशन, सेम प्लेस पे तीन डॉट बना दिए और उसके बाद अगर वैल्यू नहीं शो किए, इसका मतलब है कि वो वैल्यू रिपीट होगी. इज दिस क्लियर? यस सर. यस सर. यस सर. यस सर. यस सर. मैं एग्जांपल ले रहा हूँ कुछ, और स्पेसिफिक स्टूडेंट से पूछेंगे तो वो अपना स्विच ऑन कर लेंगे और वाइज ओपन कर लेंगे. तो जैसे फर्स्ट एग्जांपल है, एक स्क्वायर वेव का ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये. जैसे मैंने पहले आपको बताया कि अगर आप ये लेक्चर समझ गए, ये टाइप समझ गए, तो आधा कोर्स आपका फिनिश हो जाएगा. ये एक सिग्नल है, अभी मैं ऊपर नहीं लिख रहा हूँ, ऊपर लिखूंगा तो पता चल जाएगा आपको. राइट, यहाँ टाइम एक्सिस पे मैं कुछ नहीं लिख रहा हूँ. अगर स्मॉल टी लिखेंगे तो कंटिन्यूअस टाइम हो जाएगा, स्मॉल एन लिखेंगे तो डिस्क्रीट टाइम हो जाएगा. राइट, तो अभी मैं यहाँ पे भी कुछ नहीं लिख रहा हूँ. ठीक है, क्लियर है? चलिए, अब मेरे पास निशांत है. निशांत स्विच ऑन. निशांत स्विच ऑन. निशांत, हेलो, आई ऑडिबल टू यू? निशांत, एम आई ऑडिबल टू यू? चलिए कोई बात नहीं. परी नहीं, परीशी, सॉरी, परीशी. यस सर. परीशी, एम आई ऑडिबल? यस सर. सो कैन यू टेल मी व्हाट टाइप ऑफ दिस सिग्नल इज, वेदर इट इज टीटीएस और डीटीएस? एक ही बोलिए, आप बोल दीजिए, गलत होगा तो मैं बता दूंगा आप कितना गलत कर रहे हैं. सो सीटीएस. सीटीएस, चलिए चलिए आप ये पूछते हैं. सीटीएस की डेफिनेशन क्या थी? सो इफ अ सिग्नल एग्जिस्ट एट ईच एग्जिस्ट वेल डिफाइंड एट ईच एंड एवरी पॉइंट ऑफ टाइम. ठीक है, अब ध्यान से देखना. व्हाट इज द वैल्यू एट टू ऑफ दिस सिग्नल? वन. व्हाई? इट कैन बी माइनस वन ऑल्सो. ना, हाँ, इट कैन बी माइनस, सो माइनस वन आई थिंक. फाइव ऑल्सो, इट कैन बी ऑल्सो प्लस पॉइंट फाइव. इट कैन बी टू, इट कैन बी पॉइंट नाइन, इट कैन बी माइनस पॉइंट नाइन. कैन बी से at 2 it is, its value is 0 or minus 1. If I take the average of the value, its value is 0. But actually it is undefined at these points. Am I clear? It is undefined at these points. Yes, sir. Dubara dekhiye. Ye signal tha, jo discrete time signal tha, 0 pe defined tha, 1 pe defined tha, 2 pe defined nahi tha. पर डिफाइंड नहीं था और इंटीजर पॉइंट पर डिफाइंड था. ये कैसा सिग्नल है? दिस इज आफ्टर डिस्क्रीट टाइम सिग्नल. बिकॉज़ इट इज अनडिफाइंड
80% of time, and well defined as interval. So few points of time पर defined है और बाकी points of time पर क्या है defined नहीं. ये कैसा सिग्नल हो गया? This is a example of DCS. Point को पकड़े इसलिए कि ये undefined हो रहा है, right? मैक्सिमम पॉइंट पे इनडिफाइंड हो रहा है या रिपीटेटिव सेशन पे अनडिफाइंड हो रहा है कहीं पर भी वैल्यू, तो वो कैसा सिग्नल होगा? डिस्क्रीट टाइम सिग्नल होगा. एम आई क्लियर टू ऑल? दिस क्वेश्चन इज क्लियर? यस सर. बिटवीन ड्यूरेशन दिस सिग्नल यस सर हियर बिटवीन ड्यूरेशन दिस सिग्नल इज डिफाइंड एंड एट इंटीजर पॉइंट ऑफ टाइम हियर इट इज अनडिफाइंड एंड इन दिस सिग्नल एट इंटीजर पॉइंट ऑफ टाइम इट इज डिफाइंड. So these two are example of DTS, discrete time signal. Right? Now we move on to the another example. Raghav Tiwari, can you switch on your video? Yes, sir. देखो वीडियो देखिए आपकी. Yes, sir. अब दिख रही. What type of this signal is? Values नहीं लिख रहा हूं मैं. CTS. Very good, sir. It is defined at each and every point of time. It is well defined. Yes, yes sir. Well defined, sir. We can. Yes, sir. I am changing this question. Now I am changing this question. This will be 1, suppose this is 0, this is minus 1 and so on. This value suppose 1, this value is minus 2. At 0 its value is 1 in the positive direction and in negative direction it is minus 2. So what type of this signal is? So I think it is CTS because average is not equals to 0 at that point. It is? Sir, DTS. At At these point of time it is not well defined. हमें average से मतलब है ही नहीं. कहीं पर भी आपको well defined नहीं मिलता है उसको आंख बंद करके आप लिख सकते हैं DTS. Clear है बच्चे? Yes sir. Okay. अब प्राची, can you switch on? Can you switch on? Switch on your video, Prachi. Yes, sir. Okay. Prachi, बताइए ये वाला signal कैसा है? Simple. CTS, but obviously it's defined. CTS, very good. Right? So, ये कुछ examples हैं. बाकी एक आपको questionnaire भी मिलेगा कल या परसों में. वो Google Documents के through मिलेगा. उसमें different numericals होंगे. तो वो आपको देखने होंगे कि कैसे उसको solve करना है. Google Documents के form में होगा, objective type में. वो as a feedback आपको देना होगा. कि आपने क्या समझा इस क्लास में, और वो एज ए असेसमेंट भी काउंट होगा क्योंकि ऑनलाइन जो असेसमेंट हैं आपके जो मिड टर्म वगैरह होंगे उसमें वो काउंट होंगे ये सारे असेसमेंट जो हम आपको असाइनमेंट के फॉर्म में गूगल डॉक्यूमेंट के फॉर्म में देंगे. राइट? तो अगर जो भी क्लास में नहीं आया है उसको भी आप बता दीजिएगा कि वो गूगल डॉक्यूमेंट को करना जरूरी है. राइट? क्लास भी करना जरूरी है नो डाउट, पर गूगल डॉक्यूमेंट भी. राइट? सेकेंड टाइप इज एनालॉग एंड डिजिटल सिग्नल. आज बस इतना ही करेंगे, ये दो टाइप समझ लेंगे. अगर ये दो टाइप ही समझ लिए तो सारा काम अपना आधा काम हो जाएगा. एनालॉग डिजिटल सिग्नल, एनीबडी हैव एनी डेफिनेशन और एनी थॉट ऑफ दिस सिग्नल? एनीबडी हैव?
नाम तो जरूर सुना होगा इनका, एनालॉग एंड डिजिटल सिग्नल। यस सर। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आप देखिए, हमने पिछला वाला जो कैटेगरी था कंटिन्यूअस टाइम और डिस्क्रीट टाइम, उस पे किस एक्सिस पे कंसंट्रेट किया था? टाइम एक्सिस। एनालॉग केस में हम कंसंट्रेट करेंगे एम्पलीट्यूड एक्सिस पर। ये जो एक्स वैल्यू होती है, एक्स की वैल्यू, दैट इज नथिंग बट एम्पलीट्यूड, राइट। जैसे फॉर एग्जाम्पल साइन 5t, राइट, इसमें यहां पे जो वैल्यू लिखी होती है, दिस इज द एम्पलीट्यूड, राइट। सपोज ये लिखा हुआ है 2 sin 5t, तो 2 इज द एम्पलीट्यूड, राइट, दैट इज द वैल्यू ऑफ एक्स, राइट। यहां पे जो वैल्यू आएगी दैट इज द एम्पलीट्यूड। तो एनालॉग केस में हमें एम्पलीट्यूड एक्सिस पर कंसंट्रेट करना है, टाइम एक्सिस कुछ भी हो सकती है, यानी कि ये डिस्क्रीट टाइम भी हो सकती है एक्सिस, ये कंटिन्यूअस टाइम भी हो सकती है, राइट। इसीलिए एनालॉग सिग्नल कैसा हो सकता है? कंटिन्यूअस टाइम भी हो सकता है, एनालॉग सिग्नल डिस्क्रीट टाइम भी हो सकता है, राइट। अब ये जो डिफरेंस बता रहा हूं ना, ये बहुत ही कंफ्यूजन पैदा किया हुआ है बुक्स में। अगर आप लोकल ऑथर की बुक पढ़ने लग जाओगे ना, तो आपका बिल्कुल खत्म हो जाएंगे कंसेप्ट, क्योंकि उसमें साफ साफ बोला है कि एनालॉग सिग्नल इज नथिंग बट ए कंटिन्यूअस टाइम सिग्नल, राइट। तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि एनालॉग सिग्नल में हम एम्पलीट्यूड एक्सिस पर कंसंट्रेट करेंगे, टाइम एक्सिस कुछ भी हो सकती है, राइट। अब लेकिन डेफिनेशन हम इसकी कैसे देंगे? डेफिनेशन के लिए एम्पलीट्यूड शुड बी कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज। अब ये एक नया वर्ड आ गया होगा आई थिंक, कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज का मतलब क्या है? जैसे हमने साइन वेव का एक एग्जांपल लिया था अभी अभी सिग्नल में। हेलो सर। यस यस। हेलो सर, सर ये पूछ रहा था सर, ये आपने लिखा है ना सर 2 sin delta t, तो सर ये 2 ऐसे गेन पैरामीटर बोलते थे सर। सही लिखा है बच्चे, ये 5 है, डेल्टा टी नहीं 5 है। अच्छा सर, ओके सॉरी सर। सर उससे सर उसके बारे में पूछा सर, ये 2 लिखा है ना जो सर आपने सर्कल के अंदर, तो सर इसको गेन पैरामीटर बोलते हैं शायद, आप एम्पलीट्यूड बोल रहे हैं इसको? नहीं नहीं बच्चे, गेन एक अलग चीज है। गेन इज व्हाट? गेन इज, आगे हम पढ़ेंगे, गेन इज लाप्लास ट्रांसफॉर्म ऑफ आउटपुट अपॉन लाप्लास ट्रांसफॉर्म ऑफ इनपुट, दैट इज कॉल्ड द गेन। यस सर, दिस इज कॉल्ड द गेन। गेन का मतलब क्या है? आउटपुट और इनपुट से रिलेटेड है गेन। यहाँ पे गेन नहीं है, दिस इज द एम्पलीट्यूड, पीक एम्पलीट्यूड, इसको पीक बोलते हैं, पीक एम्पलीट्यूड, राइट। चलिए, ओके सर। एम्पलीट्यूड शुड बी कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज, ये वर्ड नया आ गया होगा आई थिंक, कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज। कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज का मतलब क्या है? जैसे साइन का आपको पता है कि ये वैल्यू इसकी 1 और -1 के बीच में होती है, राइट। चलिए, अभी जिसने क्वेश्चन पूछा था, क्या नाम था उनका, जस्ट अभी पूछा था, ये 2 वाला, ऋषभ मिश्रा सर, ऋषभ ऋषभ ऋषभ, ये बताइए, ये जो सिग्नल है अभी जो दिख रहा है, ये 1 और -1 के बीच में कोई ऐसी वैल्यू है जो ये नहीं ले रहा है? ध्यान से सुनिएगा क्वेश्चन सर, कैन यू प्लीज, सर आवाज नहीं आ रही सर। हाँ हाँ, दोबारा सुन लीजिए। हेलो सर। 1 और -1 के बीच में, 1 और -1 के बीच में क्या ऐसी कोई वैल्यू है जो ये सिग्नल नहीं ले रहा है? क्वेश्चन इज क्लियर टू ऑल, वेदर इट इज टेकिंग वैल्यू फ्रॉम 1 to -1 और सम स्पेसिफिक वैल्यू। हाँ बोलिए, कौन बोल रहे हैं? हेलो सर, सारी नहीं ले रहा, सारी नहीं ले रहा, कौन सी नहीं ले रहा बताओ सर? आगे की तरफ, आगे फर्स्ट सेकंड थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर, इस तरफ, इस तरफ, यस सर, इस तरफ से पहले। मेरा क्वेश्चन नहीं समझे, मेरा क्वेश्चन है ये एम्पलीट्यूड, मैं टाइम पर नहीं कंसंट्रेट कर रहा हूँ, मैं एम्पलीट्यूड की बात कर रहा हूँ। साइन की जो वैल्यू होती है 1 और -1 के बीच में होती है, राइट, क्या ये सारी वैल्यू लेता है कि नहीं? कोई वैल्यू छूट तो नहीं 1 और -1 के बीच में? नो सर।
नहीं, टू ट्रेन के लिए सारी वैल्यूज है, देखिए यहाँ से दिख रहा है ये सारी वैल्यूज है, जितनी भी वैल्यूज है वन और माइनस वन के बीच में, यानी कि जैसे -0.999999 यहाँ से लेके 0.99999 ये सारी वैल्यूज ये ले रहा है सिग्नल। इस चीज को बोलते हैं कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज, इस चीज को बोलते हैं कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज, राइट। तो अगर सिग्नल की जो वैल्यूज है बिटवीन टू पॉइंट कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज होती है, देन दैट सिग्नल इज क्वालिफाइड फॉर एनालॉग सिग्नल, राइट। एंड एनालॉग सिग्नल कैन बी ऑफ कंटिन्यूअस टाइम एनालॉग सिग्नल एंड इट कैन बी ऑफ डिस्क्रीट टाइम आल्सो। अब डिस्क्रीट टाइम में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है इसकी डेफिनेशन में, क्यों मॉडिफिकेशन है इस बात को समझिए। हमने अभी डिस्कस किया कि डिस्क्रीट टाइम में ये इंटीजर पॉइंट ऑफ टाइम पर ही डिफाइंड होगा, अभी अभी डिस्कस किया है अपन ने कि टाइम एक्सिस कैसी होगी, इंटीजर, राइट। अब इस पर जो वैल्यूज आ रही हैं, ये वैल्यूज जैसे मान लीजिए ये है, राइट, कुछ नेगेटिव वैल्यूज भी ले लेते हैं, ये वैल्यूज है, राइट। अब क्या ये वैल्यूज कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज हो सकती हैं, यानी कि सारी वैल्यूज हो सकती हैं क्या? नहीं हो सकती हैं, डेफिनेटली नहीं हो सकती, राइट। ये कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज हो ही नहीं सकती है। तो इस केस में जो एनालॉग डिस्क्रीट टाइम सिग्नल है इसमें हम कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज का मतलब क्या होगा, इसका मतलब हो गया, ध्यान से सुनिएगा, कि एटलीस्ट वन वैल्यू शुड बी नॉन इंटीजर, एटलीस्ट वन वैल्यू शुड बी नॉन इंटीजर, एटलीस्ट वर्ड यूज कर रहा हूं, ध्यान रखिए, दो भी हो सकते हैं तीन भी हो सकते हैं, लेकिन अगर कोई वैल्यू है ही नहीं, मान लीजिए ये वैल्यू भी, मान लीजिए ये -1 है और ये -2 है, राइट, इन दैट केस ये सिग्नल एनालॉग सिग्नल नहीं होगा, क्योंकि उसमें कोई भी इंटीजर नॉन इंटीजर वैल्यू नहीं है, कोई भी नॉन इंटीजर वैल्यू नहीं है। अगर एटलीस्ट एक वैल्यू है, जैसे मान लीजिए ये है -0.5 और ये मान लीजिए -1 है, राइट, उस केस में ये सिग्नल क्वालिफाई होगा एनालॉग डिस्क्रीट टाइम सिग्नल के लिए। ये टाइम एक्सिस डिस्क्रीटाइज है और सिग्नल में हम ये बोलेंगे यहाँ पर ये जो कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज है इसका मतलब होता है कि एटलीस्ट वन वैल्यू शुड, वन नॉन इंटीजर वैल्यू शुड बी इंक्लूडेड इन द सेट ऑफ वैल्यूज। ये जो सेट ऑफ वैल्यूज है इसमें एटलीस्ट एक नॉन इंटीजर वैल्यू होनी चाहिए, तब वो सिग्नल कैसा हो जाएगा, एनालॉग डिस्क्रीट टाइम सिग्नल हो जाएगा। इज दिस क्लियर टू ऑल और एनी डाउट? सर कैन यू सेंड द नोट्स गेट टू टीच? या इट विल बी अवेलेबल ऑन द वेबसाइट आफ्टर मे बी 2 or 3 days। We have already developed the unit one notes. It will be available on the website of the ACRC. After few days, maybe on Monday onwards, it will be available. Maybe. Okay, sir. Okay, sir. Thank you, sir. Right. Okay. So, यहाँ पर ये analog signal clear हो गया? Yes, sir. कोई दिक्कत है? Yes, sir. Analog continuous time भी हो सकता है, analog discrete time भी हो सकता है।